हाँ तो भैया जय महाकाल। तो आज सूत्रों के मुताबिक पता चला है कि महामना ट्रेन बदली जा चुकी है। ये लाल डब्बे वाली ट्रेन और कोई नहीं बल्कि महामना है, और ये जनता भी समस्या में है, परेशान है, हैरान है ये देखकर कि महामना के टाइम पे ये कौन सी ट्रेन आ गई। लेकिन भैया ये है महामना, ये लिखा है खजुराहो भोपाल। और ये ट्रेन काफ़ी चेंज हो चुकी है, बाहर से भी और अंदर से भी। जहाँ पे आदमी, यहाँ पे 3 आदमी अच्छे से नहीं बैठ पाते थे, आज इन सीटों पे बहुत प्यार से बैठे हैं। ऊपर बैग रखने की भी जगह हो गई है, बड़े बड़े बैग रखे हैं, देख लो भैया बिना फंसे। और ये पैर फैलाने की भी जगह है, बढ़िया सीट टेढ़ी कर सकते हैं आप इसमें, खिड़कियाँ भी अच्छी हो गई हैं। और सबसे अच्छी बात, ये ट्रेन तेज चलेगी। कृपया करके वीडियो को लाइक